प्रैक्टिकल है ना, वो है हमारा आज मैक्रोनी सैलेड का। मैक्रोनी सैलेड का प्रैक्टिकल है। मैक्रोनी सैलेड्स में हमारे पास की बॉयल की हुई मैक्रोनीज हैं, कैप्सिकम है बेटे जो स्मॉल डाइस कटिंग में है, कैरेट्स हैं हमारे पास जो कि स्मॉल डाइस और ब्लांच की हुई कैरेट्स चाहिए हमें। इसके अलावा बेटे हमारे पास स्प्रिंग ऑनियन का वाइट पार्ट जो है ना वाइट स्लाइस में है और ग्रीन पार्ट हमारा स्लांट कटिंग में है। इसके अलावा हमारे पास बेटे मायोनीज़ होनी चाहिए, शुगर होनी चाहिए, क्रीम होनी चाहिए, चिली गार्लिक सॉस होनी चाहिए और लास्ट गार्निश के लिए हमारे पास एग्स। वन टेबल स्पून बटर के बाद ना बेटे सबसे पहले जो इसमें मैं डालूंगी ना ये आपका वाइट पार्ट। वाइट पार्ट को बेटे हल्का सा हम सौटे करेंगे। हमने इसे बेटे कोई कलर नहीं देना, बस जस्ट लाइक हमने जो इसका रापन है ना कच्चापन बस वो खत्म करना। इसके बाद हम डालेंगे बेटे अपनी शिमला मिर्च। इसके बाद आधा किलो शिमला मिर्च है बेटे, आधा किलो ही कैरेट है। हल्का सा हमने इस कैरेट को भी बेटे और इसको शिमला मिर्च को इन तीनों चीज़ों को ना, ये आपको मैंने पहले भी बताया था कि ये आपकी ब्लांच हुई हुई कैरेट है। लगेगा बेटे 2 से 3 मिनट बस। स्प्रिंग ऑनियन इसके बाद ना बेटे फ्लॉम जो ये इसका फ्लेम है ना वो मैं ऑफ कर दूंगी। थोड़ा सा इसे हमें कूल करना है ठंडा। उसके बाद इसकी ड्रेसिंग होगी। बेटे अब हम इसकी तैयार क्या करने लगे हैं ड्रेसिंग। आपने पूरा आधा किलो का जो पाउच है ना 500 ग्राम का सारी आपने मायोनीज ले लेनी। बेटे ये आपकी 500 ग्राम मायोनीज होगी सारी। अब आपके पास है बेटे 250 ग्राम का यानी कि 1 कप चिली गार्लिक सॉस। पहले हम ड्रेसिंग बनाएंगे, ड्रेसिंग के बाद हम इसमें वेजीज और मैकरोनी ऐड कर देंगे। ठीक है, और ये होगी बेटे आपके पास 1 कप क्रीम। सारा बेटे मैंने क्या करना है इसे मिक्स कर दें। ये आपके पास आ गया बेटे 1 टेबल स्पून चिली ब्लैक पेपर क्रश। ठीक है, उसके बाद आपके पास आ गया ये कुटी हुई लाल मिर्च क्रश 1 टेबल स्पून। ये आपके पास बेटे जो सॉल्ट है ना, क्योंकि मायोनीज में ऑलरेडी सॉल्ट होता है इसलिए आपने सिर्फ 1 टीस्पून डालना है। ठीक है, और 2 टेबल स्पून आपके आ जाएंगे बेटे आइसिंग सोडा।
गया बेटे हमारी ड्रेसिंग। देखिए अब आपकी ड्रेसिंग जो है ना वो तैयार है। मैकरोनीज, ठीक है। फिर आपकी जितनी भी वेजीज थी, उसके बाद आपने ना बेटे यहाँ से स्टार्ट करना है इसको मिक्सिंग करने के लिए। अब हमने बस प्लेटर तैयार करना है।